মঙ্গলবার নীতিশ কুমার এবং তেজস্বী যাদবের বাঘ বেতন্দা যুদ্ধে রণক্ষেত্রের পরিস্থিতি উত্তপ্ত পরিস্থিতি বিহার বিধানসভায় সেখানে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বিহারের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী তাকে বলতে শোনা গেল তেজস্বী যাদবের বাবাকে তৈরি করেছি আমি এ হলে মন্তব্যে জলঘোলা কম হয়নি রাজনৈতিক মহলেও বেশ চাপনত তৈরি হয়েছে দেখুন

समाज में और समाज में समाज में कितना विवाद होता था समाज में कितना विवाद होता था उस समय बुरा हाल था और हिंदू मुस्लिम का झगड़ा कितना होता था वोट लोग लेते थे लेकिन हिंदू मुस्लिम का झगड़ा कितना होता था और मुसलमानों को कुछ होता था तो उसको बचाने का कोई उपाय करते थे ये जब हम आए उसी समय की स्थिति आपको हम बता देते उसके बाद हम लोगों ने सब काम किया हम आगे बता देंगे अब पढ़ाई पढ़ाई का क्या हाल था पढ़ाई में पढ़ाई में कम लोग ही पकते थे यह हालत था जब हम लोग आए उस समय के पहले की जो स्थिति थी अपने इलाज का पूरा इंतजाम नहीं था कोई इलाज भी करवाते थे तो उसका कोई इंतजाम था उस समय तक का कोई इंतजाम नहीं था और सड़कें सड़कें भी बहुत कम थी उनका, उनका सर सगन ये डायरेक्ट टेलीकास्ट हो रहा है आपके नेता ने ये लकीर खींचने की कोशिश की आप उस लकीर को क्यों छोटा करना चाहते हैं क्यों दिखाना चाहते हैं कि आप थोड़ करने वाले लोग हैं क्यों करना चाहते हैं बैठिए है? है? नहीं बैठिए इससे आपकी पहचान बनने वाली है अपनी पहचान क्यों खराब करना चाहते हैं बैठ जाइए सुनिए आप बिजली भी, आप भी की भी क्या स्थिति थी उस समय बिजली की भी स्थिति बहुत खराब थी अब उसके बाद जब हम लोग जब हम लोग आए जब हम लोग आए तो हम लोगों ने अब किसी प्रकार का डर एवं भय का वातावरण नहीं है राज्य में प्रेम भाईचारा और शांति का माहौल है हम सबसे पहले जो हिंदू मुस्लिम झगड़ा था उसके बारे में हम कह देते हैं वो सबका जो कुछ भी था जो कब्रिस्तानों की घेराबंदी थी अब वो कब्रिस्तान की घेराबंदी हिंदू और मुस्लिम के इलाके में बना हुआ था वो सबको बड़ा मुश्किल होता था और कोई नहीं बचाता था वोट लेते रहता था लेकिन मुसलमानों का नहीं लेकिन हम लोग आए और आते ही दो तो हजार सुनो न यार कुछ नहीं जाता है अरे कुछ है तुम्हारे जो सबसे बड़े तुम्हारे आपके जो सबसे बड़े नेता थे তেজস্বী যাদব পাল্টা জবাবে বলে দু সালের আগে কি বিহারে কোনো অস্তিত্ব ছিল না রাজ্যপাল শুধু সেই ভাষণে পাঠ করেন যা রাজ্য সরকার লিখে দেয় তিনি আরও উল্লেখ করেন দু সালের আগে নীতিশ কুমার কেন্দ্রীয় কৃষি মন্ত্রী ছিলেন এবং বর্তমান লোক বিধানসভা ভবনও সেই সময় নির্মিত হয়েছিল তেজস্বী আরও বলেন এই সরকার চল্লিশ বছর টিকলেও তারা দু হাজার পাঁচ পূর্ববর্তী জমানাকেই দোষ দিয়ে যাবে कभी मुँह चबा चबा करके कह कर रहे थे हम बोला हम पल्स खा रहे दिखा रहे थे हमको इशारा कर रहे हमने तो है। भाई पल्स खाना, खा के थे तो कर लंच करके आए थे तो हम पल्स लिए हुए थे पल्स खा रहे थे कोई बगल के एक मंत्री जो है नाक खोद रहे थे तो उनको भी नाक खोद करके दिखा रहे थे कायला खोद रहे तो ये तो मुख्यमंत्री जी की आदत है अब इसमें नहीं नहीं हम कहाँ कौन होते हैं भाई हमारी हैसियत है और ऐसा नीतीश जी जैसा कोई বিহারে এবছর শেষ দিকে বিধানসভা নির্বাচন যা এই ধরনের রাজনৈতিক উত্তেজনার মূল কারণ দু সালে জানুয়ারি পর্যন্ত নীতিশ কুমার কংগ্রেস ও আর সঙ্গে মহাজোটে ছিলেন কিন্তু পরে তিনি বিজেপি নেতৃত্বাধীন এনডিএতে যোগ দেন তবে লালু প্রসাদ যাদব সম্প্রতি বলেছেন যে নীতিশের জন্য ইন্ডিয়া জোটের দরজা খোলা রয়েছে যদিও নীতিশ সেই প্রস্তাব প্রত্যাখ্যান করেছে এই পরিস্থিতিতে বিহারের রাজনৈতিক ভবিষ্যৎ অনিশ্চিত নীতিশ কুমারের রাজনৈতিক অবস্থান পরিবর্তন এবং তেজস্বী যাদবের সমালোচনা রাজ্যের রাজনীতিতে নতুন সমীকরণ তৈরি করেছে আসন্ন বিধানসভা নির্বাচন এই দ্বন্দ্বকে আরো বাড়িয়ে তুলতে পারে যা বিহারের রাজনৈতিক পরিবেশকে প্রভাবিত করবে টিভি বাংলা